गोदरेज का सेमी ऑटोमेटिक मशीन है। इसमें जो प्रॉब्लम है, पानी रुकता ही नहीं है पानी, और बाकी स्पिन वॉश प्रॉपर काम कर रहा है। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे क्या प्रॉब्लम, और आप अपने घर में भी ठीक कर सकते हो। इस चैनल पर नया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। पीछे साइड का टपरा ओपन करना है और इसका ये असेंबली रहता है, इसको ओपन करना है। यहाँ पे कुछ कचरा कॉइन पिन आ जाता है, कभी कभी इसमें कड़क आ जाता है, इस कारण से प्रॉब्लम आता है। इसका कड़क बहुत ज़्यादा आ गया है, इस कारण से इसमें प्रॉब्लम आ रही है। कॉइन पिन कुछ भी नहीं है, तो अभी हमने इसका रिप्लेस कर दिया है। अभी देखते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। पानी तो बिल्कुल नहीं निकल रहा है गाइज, देखिए पानी है, नया सेट लगा दिया, इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।